हेलो गाइस, वेलकम टू द न्यू ब्लॉग। आज है मंडे और अभी बज रहे 8 और बाहर हो रही है बारिश और मैं पी रहा हूँ चाय। सो गाइस, कल था संडे और हम लोग गए थे एक रोड ट्रिप के ऊपर। तो उसी रोड ट्रिप की कुछ मेमोरीज और मोमेंट्स मैं आपके साथ शेयर करूँगा इस ब्लॉग में। तो आप प्लीज़ उसे एंजॉय कीजिए और मैं एंजॉय करता हूँ अपनी चाय। तो गाइस, हमारी जर्नी स्टार्ट हो गई है। चलो, डेस्टिनेशन का कुछ पता नहीं है। तो अभी ना अपन जाएंगे ना, ज़्यादा डिस्टेंस अभी नहीं है। न्यू हाईवे से निकलेंगे अपन, है ना? बॉम्बे पुणे हाईवे, सॉरी बैंगलोर हाईवे। हाँ, तो अभी अपने को तो जाने का वो वाले इसके साइड से ना, शिवापुर के रोड पे। शिवापुर के रोड। तो अपन जूना भी ले सकते थे, उधर छोटा घाट मिले कांकरेज का। जुना हाईवे से। आ जाओ। अच्छे भैया। रोज अपने अप्रतिम।